दोस्तों, रेलवे सीबीटी 2 के एग्जाम के लिए इंजीनियरिंग ड्राइंग सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है और ज़्यादातर प्रश्न इसी से पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो में हम इंजीनियरिंग ड्राइंग के पहले अध्याय इंस्ट्रूमेंट्स बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स के बारे देखने वाले हैं। अगर आपने बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स के बारे पढ़ाई कर रखी है तो अब सारे प्रश्न के जवाब आराम से दे सकेंगे, क्योंकि ये सबसे बहुत ही आसान सा चैप्टर है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न है, 4H 5H से लेकर 9H तक की पेंसिल किसका उदाहरण है? तो दोस्तों, आप इस स्लाइड में देख सकते हैं कि 4H से लेकर 9H तक की पेंसिल कठोर पेंसिल का उदाहरण है। पेंसिल कुल 18 प्रकार के होते हैं। ये कुल 18 प्रकार के हैं। उसमें से 4H से लेकर 9H तक कठोर पेंसिल का उदाहरण है। HB से लेकर 2B 3B 4B 5B 6B 7B यह नरम पेंसिल का उदाहरण है, और इसके बीच में जो आते हैं वो मध्यम पेंसिल के उदाहरण है। तो हमारा 4H 5H से लेकर 9H तक जो है वो कठोर पेंसिल का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, ISI के अनुसार A3 ड्राइंग शीट की माप क्या है? तो दोस्तों, ISI का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन। उसके अनुसार A3 ड्राइंग शीट की माप क्या होती है? तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं सारे ड्राइंग शीट्स के माप। A0 ड्राइंग शीट की माप होती है 841 इंटू 1189 mm। A2 की, A1 की, A2 की, A3 की और A4 की। तो हमें पूछा है A1 A3 ड्राइंग शीट की माप। तो A3 ड्राइंग शीट की माप होती है 296 इंटू 420 mm। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 297 mm इंटू 420 mm। ISI के अनुसार T2 स्क्वायर का मानक आकार क्या है? ISI के अनुसार, इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन के अनुसार T2 स्क्वायर का मानक आकार होता है 700। अगला प्रश्न है, BIS द्वारा डायमेंशन प्रदर्शित किया जाता है। BIS का फुल फॉर्म होता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के द्वारा डायमेंशन प्रदर्शित किया जाता है mm में। अगला क्वेश्चन है, कौन सी ड्राइंग शीट की माप 594 mm इंटू 841 होता है? तो यह A1 ड्राइंग शीट की माप 594 mm इंटू 841 होता है। अगला प्रश्न है, सेट स्क्वायर के तीनों कोनों का योग कितना होता है? तो दोस्तों, सेट स्क्वायर के तीनों कोनों का योग होता है 180 डिग्री। मिनी ड्राफ्टर कितने प्रकार के होते हैं? मिनी ड्राफ्टर 3 प्रकार के होते हैं। पेंसिल को कितने भागों में बांटा गया है? तो दोस्तों, पेंसिल 18 प्रकार के होते हैं और इन्हें 3 भागों में बांटा गया है, कठोर, मध्य और नरम पेंसिल। ड्राइंग में अधिकतर कौन पेंसिल का उपयोग किया जाता है? तो ड्राइंग में अधिकतर मध्यम पेंसिल का उपयोग किया जाता है। सबसे कठोर पेंसिल कौन सा है? तो दोस्तों, अभी आपने देखा था 4H से लेकर 9H तक की पेंसिल कठोर पेंसिल में आती है, गिनती की जाती है। तो जो 9H है, सबसे आखिरी वाली 9H सबसे कठोर पेंसिल की गिनती में आती है, सबसे कठोर पेंसिल। सबसे नरम पेंसिल कौन सा है? तो दोस्तों, सबसे नरम पेंसिल है 7B। टाइटल ब्लॉक का माप कितना होता है? इसका सही जवाब है, टाइटल ब्लॉक का माप होता है 65 इंटू 185। पेंसिल का एच का मतलब क्या होता है? पेंसिल का एच का मतलब होता है हार्डनेस। बड़ी मशीन की ड्राइंग किस पैमाने से बनाई जाती है? बड़ी मशीन की ड्राइंग लघुकरण पैमाने से बनाई जाती है। दोस्तों, आपने अगर इस चैप्टर को पढ़ा होगा तो ये आप आसानी से जवाब दे पा रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पर बेसिक्स, एकदम बेसिक इंस्ट्रूमेंट के बारे में
इस चैप्टर पे पढ़ाया गया है, तो ये चैप्टर बहुत ही आसान है। तो पेंसिल कितने प्रकार के होते हैं? पेंसिल कुल 18 प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, किसी भी कोण को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? कोण को मापने के लिए प्रोटेक्टर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, D2 वाले ड्राइंग बोर्ड की माप क्या होती है? तो दोस्तों इस स्लाइड में आप देख सकते हैं कि डी नोट बोर्ड की माप 1500 इंटू 100 इंटू 25 mm की होती है। D1 बोर्ड की माप 1000 इंटू 700 इंटू 25 mm की होती है। D2 बोर्ड की माप 700 इंटू 500 इंटू 15 mm की होती है। और D3 की 500 इंटू 350 इंटू 15 mm की होती है। तो क्वेश्चन में पूछा है D2 वाले ड्राइंग बोर्ड की माप। तो D2 वाले ड्राइंग बोर्ड की माप 700 इंटू 50 500 इंटू 15 mm की होती है। तो हमारा सही आंसर होगा 700 इंटू 500 इंटू 15 mm, इसका सही आंसर हो जाएगा।